यार क्या कर रहे हो यार? हाँ ये क्या कर रहे हो? जानी मैंने क्या किया है? तुम बताओ, तुम्हारे साथ क्या मैंने कुछ किया है? हाथ पीछे करो ना, ये थूक क्यों फेंक रहे हो आप? जानी थूक थोड़ी फेंक आपको नजर नहीं आ रहा? वो दिमाग छींक में आई क्या थी मेरे पर। भाई पीछे करो, क्या कर रहे हो आप? कुछ ऐसे ही हो रहा था, ऐसे एकदम से छींक आ गई थी। गलत बात है यार, आपको जानी नजर नहीं आ रहा नजला है, जुकाम कितना हुआ ना, जा तुम रहा है बात यार, गलत बात है यार, ना करो आप। आपको नजर नहीं आ रहा? नहीं आ रहा, लेकिन भाई की एक छोटी सी बात सुनोगे? क्या सुनो? इधर आओ, कान में बात। नहीं ऐसे तो नहीं ना, आप पीछे होके बात करो ना। धरो तो मत अच्छा ना, पीछे देखो, होके बात करो, देखो। गंदा सारा गंदा कर दिया यार मुझे। लेकिन मैं मुंह से इतना गंदा नहीं, नहीं आप पीछे करूँगा। होके बात करो, मुझसे गलत बात है, ये कैसी बातें कर रहे हो यार? सॉरी, फिर मैं जा रहा हूँ। अब दोबारा नहीं ऐसे करना, पीछे हो जाओ यार आप। अच्छा अच्छा अच्छा, एक क्या मसला है यार तुम्हें?